हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल बॉयलर फार्मिंग। तो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज मेरे बाड़ का 28 दिन है और आज मेरे बाड़ में एक प्रॉब्लम आ गया है। तो क्या प्रॉब्लम है, कैसे उसका सलूशन क्या है, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए। मैं इस वीडियो में बताऊंगा और आखिर में बताऊंगा इस सलूशन के लिए दवा क्या है और उसको इस्तेमाल कैसे करें। तो जब मैं अब आज सुबह सुबह फार्म में आया तो देखा कि फीड बहुत कम उठाया बाड़ ने, बहुत कम फीड उठाया। और एक चीज़ नोटिस किया मैंने कि बाड़ से एक आवाज़ आ रही है, चिक चिक की एक आवाज़ आ रही है। तो ये जो प्रॉब्लम आया है ये पहली बार आया है मेरे फार्म में, इसलिए मुझे भी एक कुछ शक आया कि क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि ये सब आवाज़ मैंने जब से फार्म शुरू किया है कभी नहीं सुनी बाढ़ से। तो मैंने डॉक्टर साहब से मैंने कांटेक्ट किया, तो वो आए। वो आने के बाद बताया कि बाढ़ में खांसी की प्रॉब्लम आ रही है। अभी तक पूरा नहीं आया, अभी शुरुआत है। अगर मैंने इस चीज़ से गफलती करता तो एक दो दिन में पूरा सब बाढ़ में ये प्रॉब्लम आ जाते हैं और बाढ़ ट्रेस में चले जाते हैं। क्योंकि आज पहले दिन भी जब शुरू हुआ है तब से बाढ़ ने दाना फीड उठाना कम कर दिया। मैंने कल जो फीड डाला था वो फीड अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है, मैंने अभी भी डाला है। अभी भी फीड तकरीबन सब फीडर में थोड़ा थोड़ा फीड बचा हुआ है था। तो ये जो प्रॉब्लम है ये वेदर की वजह से, क्योंकि अभी 2-3 दिन से बहुत गर्मी है हमारे यहाँ, दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, इसलिए गर्मी की वजह से ये प्रॉब्लम आती है। ठंडी की वजह से भी आती है, बहुत ज़्यादा ठंडी हो तो भी आती है और बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो भी ये प्रॉब्लम आती है। तो हमेशा जो फार्मर भाई है वो हर वक्त अपने कांटेक्ट में डॉक्टर या किसी ऐसे फार्मर को रखे जो बहुत दिन से बहुत पुराना फार्मर है। क्योंकि अगर ऐसे कांटेक्ट में नहीं रखते हैं तो कोई प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो अब अगर आपके कांटेक्ट में कोई डॉक्टर या कोई पुराना फार्मर ना हो तो ये प्रॉब्लम बढ़ सकती है, बाद में आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकती है। मेरे कांटेक्ट में डॉक्टर होने की वजह से मैंने फ़ौरन उनको बुलाया, तो वो आए। आने के बाद उनको क्या प्रॉब्लम मालूम पड़ गया, इसलिए वो मुझे फ़ौरन बता दिया कि अभी शुरुआत है। अगर मैंने गफलती करता तो वो बहुत ज़्यादा हो सकती है, बहुत सारे बाढ़ में वो बीमार फैल जाती। तो उन्होंने दवा भी दिया है मुझे। ये जो दवा है एंड्रोक्स ये दवा दिया है। ये दवा इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि 1 लीटर पानी में 1 ml दवा मिलानी चाहिए। मिला के 24 घंटे तक वही पानी चलनी चाहिए। अब ये बीमारी ख़त्म होने तक वही दवा वाला पानी बाढ़ को पिलानी है, और दूसरा सादा पानी नहीं, वो कुछ नहीं, सिर्फ दवा वाला पानी पिलानी चाहिए। तो दोस्तों, आज इतना ही। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, और कमेंट बॉक्स में बताएं कैसे, क्योंकि अगर और कोई दवा आप लोगों के जानकारी में हो खांसी की बीमारी के लिए तो वो भी बताएं कमेंट बॉक्स में। और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, ये तो सब्सक्राइब करना फ्री में है, इसमें तो कोई पैसा नहीं लगता है, इसलिए सब सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहे, हमको सपोर्ट करें। तो आज इतना ही। जय जवान, जय किसान, जय हिंद।